स्नोरिंग यानी खर्राटे आने की समस्या, गले में बार बार कफ बन जाना और टॉन्सिल की समस्या, थायराइड की समस्या, इन सभी समस्याओं के समाधान के लिए मैं आज आपको यौगिक उपचार बताऊंगा, जिनको आप करके अपने थायराइड पैराथायराइड ग्लैंड को एक्टिव कर सकते हैं, स्नोरिंग की यानी खर्राटे आने की समस्या को समाप्त कर सकते हैं और टॉन्सिल यदि बढ़ा हुआ है तो उसको भी ठीक कर सकते हैं। गले को ठीक रखने के लिए मैं आपको एक्यूप्रेशर पॉइंट बताता हूँ। ये जो हमारे अंगूठे के नीचे वाला हिस्सा है, उभरा वाला हिस्सा, इस पे आपको ऐसे प्रेस करना है, इस प्रकार से। ये उसका एक्यूप्रेशर पॉइंट हो गया। अब आइए प्राणायाम के विषय में जानते हैं। सबसे पहले आपको कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करना चाहिए। कपालभाति प्राणायाम कैसे करते हैं? ज्ञान मुद्रा, वायु मुद्रा, किसी भी मुद्रा में हाथ रखिए, कमर गर्दन सीधे रखते हैं और 1 सेकंड में 1 स्ट्रोक लगाते हैं, श्वास को बाहर छोड़ते हैं। ऐसे आपको 5 से 10 मिनट कपालभाति प्राणायाम का अभ्यास करना है। दूसरा, आपको उज्जाई प्राणायाम करना चाहिए। उज्जाई प्राणायाम कैसे करते हैं? गले से आवाज करते हुए श्वास भीतर भरेंगे, देखिए इस प्रकार से। ऐसे श्वास भरते हुए गले से आवाज करते हुए श्वास अंदर भरेंगे, थोड़ा सा रोक करके रखेंगे। यदि हाई बीपी होगी तो कुंभक नहीं करेंगे, श्वास नहीं रोकेंगे और फिर दूसरे नाक से छोड़ देंगे। फिर से इस क्रिया को दोहराएंगे। और दूसरे नाक से छोड़ देंगे। फिर आपको सिंगधाड़ करना चाहिए। जीभ बाहर निकालेंगे और भौं को ऊपर चढ़ा करके शेर की तरह आवाज निकालेंगे, गले से आवाज निकालेंगे ऐसे। और फिर आपको बैठ करके जो हमारा सलाइवा होता है उसको निकलते हुए गले की सेकाई करनी है सर। सलाइवा यानी लार निकलते हुए गले की सेकाई करना है। तो इन उपायों को, इन यौगिक उपचारों को करके आप अपने गले की समस्या को, चाहे कोई भी समस्या हो, थायराइड पैराथायराइड ग्लैंड में दिक्कत हो, चाहे स्नोरिंग की समस्या हो, खर्राटे की समस्या हो या टॉन्सिल बड़ा हो, किसी भी प्रकार की गले की समस्या हो, आप इन प्राणायाम और जो मैंने एक्यूप्रेशर पॉइंट्स बताए इनको करके पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं। धन्यवाद।